वेलकम टू तमाली साहस चैनल। फ्रेंड्स, आज हम लोग खोपोली स्टेशन से जा रहे हैं आडोसी गांव। आडोसी गांव में एक वाटरफॉल है जिसको हिडन वाटरफॉल भी बोला जाता है। ये वाटरफॉल रेनी सीज़न में बहुत ही सुंदर दिखता है, बट अभी के लिए आपको जस्ट लोकेशन और वाटरफॉल कहाँ है वो दिखा सकते हैं, क्योंकि अभी रेनी सीज़न नहीं है। अभी हम लोग जस्ट यहाँ पे आए थे थोड़ा छानबीन करने के लिए, तो जाते हैं लोकेशन में। जब आए हैं तब एक झलक तो देखना ही चाहिए, तो आपको अभी लेके चलते हैं। ये आ गए हैं हम लोग वाटरफॉल के पास, जहाँ पे लोकेशन है बहुत ही अच्छा है। तो रेनी सीज़न में ये फुल फ्लेज में आपको देखने को मिलेगा। अभी जस्ट आपको इतना ही देखने को मिल रहा है। तो फिर मिलते हैं हम लोग रेनी सीज़न में फिर से आडोसी वाटरफॉल। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।